तो ये रहा हमारा मदरबोर्ड। इसको हमें 3 साल की वारंटी मिलती है, क्वालिटी प्रोडक्ट है। चलो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो इसमें हमको मिलता है एक साटा केबल, इस तरह का हमको साटा केबल देखने को मिलता है। एक कैबिनेट का केस मिलता है पीछे का, पीछे लगाते हैं हम इसको। हमारे पोर्ट जो मदरबोर्ड के पोर्ट होते हैं डैमेज होने से बचते हैं इसमें। ये हमारा यूज़र मैनुअल, इसको देख के हम कनेक्शन करेंगे। और हमारा ये रहा फाइनली हमारा ये मदरबोर्ड है हमारा, इसको अनबॉक्सिंग करेंगे। और ये ड्राइवर, ये इसको मदरबोर्ड के साथ हमको ड्राइवर मिलता है, ठीक है।